दोस्तों आज के इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं, अगर आपके पास रेडमी, वीवो, ओप्पो किसी भी कंपनी का फ़ोन हो, उसमें क्या होता है, अगर आप लोग न्यू फ़ोन इस्तेमाल करना स्टार्ट करते हैं एंड्रॉयड फ़ोन, तो उसमें आपका जो वॉल्यूम बटन होता है वो कभी से डाउन हो जाता है, कहीं से आपका डाउन हो जाता है, जिससे आपका कॉल, आपके फ़ोन पे किसी का कॉल आता है तो उसका रिंग जो है बहुत ही कम आवाज़ करता है। तो आज के इस वीडियो में बात करने वाला है, अगर आपके फ़ोन में स्पीकर की आवाज़ बहुत ही कम आ रही है या साउंड बजाने पे बहुत ही कम आवाज़ आ रही है तो उसको कैसे ठीक करते हैं। आपके पास किसी भी कंपनी का फ़ोन हो, आप इस वीडियो को देखिएगा। यहाँ पे सभी कंपनी का फ़ोन जो भी होता है एक ही प्रोसेस होता है, तो वीडियो को ज़रूर देखिएगा, आपको समझ में आ जाएगी कि आपकी जो आवाज़ होती है आपके मोबाइल की वो कैसे अप कैसे डाउन होती है, कैसे तेज़ किया जाता है। तो चलिए फ्रेंड यहाँ पे वीडियो को स्टार्ट करते हैं। अब सबसे पहले अपने फ़ोन का स्क्रीन को ओपन कर लेना है, उसके बाद यहाँ पे क्या करना है, सेटिंग को ओपन कर लेना है। ठीक है, सेटिंग को ओपन करने के बाद अब यहाँ पे फ़ोन के सेटिंग जैसे ओपन करेंगे तो आप देखेंगे इस तरीके से ऑप्शन आएगा। आपको थोड़ा सा नीचे की तरफ स्क्रॉल डाउन करना है और यहाँ पे आपको एक ऑप्शन मिल जाता है साउंड एंड वाइब्रेशन का। ठीक है, इस तरीके से ऑप्शन मिल जाएगा। अगर आपका अलग अलग कंपनी का फ़ोन है तो ऊपर नीचे हो सकता है, जैसे कि हमारे पास रेडमी कंपनी का फ़ोन है तो हमारे सामने यहाँ पे देखिए थोड़ा सा नीचे की तरफ स्क्रॉल डाउन करने पे साउंड एंड वाइब्रेशन का ऑप्शन आ रहा है, तो आप लोग ऊपर नीचे ढूंढ लीजिएगा। ठीक है, इस तरीके से ऑप्शन जरूर आपको मिल जाएगा, इस पर आपको क्लिक कर देना है। इस पर जैसे ही क्लिक करेंगे तो यहाँ पे देख सकते हो हमारा बहुत सारा, जैसे कि मीडिया का हो गया, मीडिया का बैलून आधा है। ठीक है, हम अगर कोई भी म्यूजिक बजाते हैं अपने फ़ोन में तो आवाज़ क्या करता है कि 85% आता है, 50% नहीं आता है, जो कि यहाँ पे बैलून देखिए 50% पे सेट है। ठीक है, अगर इस तरीके से आपका जो भी जितने भी बैलून यहाँ पे शो कर रहा है उसको आपको सभी को फुल कर देना है इस तरीके से। ठीक है, यहाँ पे देखिए अभी हमारा जो कि रिंग वाला बैलून यहाँ पे शो नहीं कर रहा है। इसमें क्या होता है कि आपका जब फ़ोन साइलेंट हो जाता है, गलती से आप कर देते हैं तभी नहीं शो करता है। तो यहाँ पे आपको देख लेना है, यहाँ पे साइलेंट मोड का ऑप्शन ऑन तो नहीं, यहाँ पे हमारा देखिए साइलेंट मोड का ऑप्शन ऑन है। अब यहाँ पे जब हम इसे ऑफ करते हैं तो यहाँ पे देखेंगे रिंगटोन का जो ऑप्शन बैलून था ये हमारा अप डाउन करने लगा। ठीक है, इस तरीके से अप डाउन करने लगा। ठीक है, तो हम यहाँ पे इसे सेट कर देते हैं फुल पे। उसके बाद यहाँ पे आपको चेक कर लेना है कि आपका कोई, तो यहाँ पे देखिए साइलेंट मोड है जो कि ऑन तो नहीं, अगर साइलेंट मोड ऑन भी रहेगा फिर भी आपके फ़ोन पे किसी का कॉल आएगा तो यहाँ पे पता नहीं चलेगा, तो इसको ऑफ कर देना है। और यहाँ पे एक और प्रॉब्लम होती है जो कि डू नॉट डिस्टर्ब होता है। यहाँ पे देखिए इस तरीके से ऑप्शन रहता है, अगर ये ऑप्शन आपके फ़ोन में ऑन हो गया है, ठीक है, ऑन हो जाएगा तो ये क्या होता है कि डू नॉट डिस्टर्ब हो जाता है, मतलब कोई भी फ़ोन रिंगटोन आए आपको पता भी नहीं चलेगा, तो इसको भी ऑफ कर देना है। इस चीज़ को चेक कर लेना है। और यहाँ पे वाइब्रेशन एंड कॉल होता है, जो आपका मोबाइल वाइब्रेशन करता है, अगर ये ऑफ है तो इसको ऑन कर देना है। अब इससे ये फ़ायदा होगा कि आप कहीं भीड़ में या मार्केट में रहेंगे तो आपका फ़ोन वाइब्रेट करेगा, जिससे आपको पता चल जाएगा। आपको आवाज़ नहीं सुनाई देगी लेकिन आपको फ़ोन जब वाइब्रेशन करेगा तो आपको पता चल जाएगा कि हाँ कॉल आ रहा है, तो इसको ज़रूर ऑन करिएगा। इस तरीके से आप लोग बहुत आसानी से सेटिंग करके, अगर आपका फ़ोन में आवाज़ नहीं आ रहा है तो कर सकते हैं। अगर वीडियो अच्छा लगे तो वीडियो को लाइक करना, चैनल को सब्सक्राइब करना, ऐसी वीडियो के लिए अपने दोस्तों को भी शेयर करना।